नमस्कार। आज सभी बिजनेस की दुनिया में जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर जो छूट जाता है यानी इग्नोर हो जाता है, उस पहलू पे बात करना चाहता हूँ और वो है हमारा कंटिन्यूस लर्निंग प्रोसेस। एक बिजनेस कोच के तौर पे मैंने बार बार देखा है कि जो बिजनेस ओनर और लीडर कंटिन्यूस सीखते रहते हैं वो ना कि मार्केट में टिके रहते बल्कि बहुत तेज़ी से आगे बढ़ जाते हैं यानी कि ग्रो कर जाते हैं। और आज की दुनिया बहुत तेज़ी से बदल रही है, नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, नए मार्केट के तरीके चेंज हो रहे हैं और साथ में ही हमारे कस्टमर की बदलती हुई पसंद। अगर हमने इनके साथ लर्न नहीं किया यानी कि हमने इनकी स्किल को नहीं सीखा और नहीं जान पाए तो हमारा बिजनेस पीछे रह जाएगा। अब कंटिन्यूस लर्निंग का मतलब नए नए स्किल सीखना, अपनी इंडस्ट्रीज के बारे में और बदलाव के बारे में जानना और साथ में ही हमेशा नई नई आइडियाज़ को अपने माइंड में प्रोड्यूस करना। कंटिन्यूस लर्निंग से हमारे क्या होते हैं, फ़ायदे भी होते हैं और नुकसान भी होते हैं, यानी कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। कंटिन्यूस लर्निंग से हमें फ़ायदे भी हैं और नुकसान भी हैं। सबसे पहले बात करते हैं हमेशा फ़ायदे की। तो सबसे पहले आप कंपटीटर से एक स्टेप आगे होते हैं और आपकी टीम बेहतर बनती है क्योंकि आप सीखने पर जोर देते हैं और आपकी टीम नई स्किल सीख आती है जिससे कि आपकी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ती है और आपकी सोच भी रचनात्मक होती है, नई नई इन्फॉर्मेशन गैदर करती है, थॉट्स आते हैं और बहुत सारे आइडियाज़ आते हैं जिससे आप अपने बिजनेस को और बेहतर बना पाते हैं। आप मुश्किल का सामना कर पाते हैं क्योंकि आपके पास स्किल होती है, स्किल सीखते हैं और अचानक से भी अगर कोई डिफ़िकल्टी आती है तो आप उसको बेहतर तरीके से हैंडल भी कर पाते हैं। बात नुकसान की आती है तो नुकसान की बात करते हैं। एक तो सबसे पहले होता है टाइम और पैसा दोनों लगता है और बिजनेस के जो काम करता है तो उसके बाद समय निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। और देखिए, जानकारी आपको इंटरनेट पे इतना ओवरलोडेड है, इतनी जानकारी है कि समझना मुश्किल है कि सही कौन सा है और गलत कौन सा है। और सबसे पहले इसमें एक और होता है, जो बदलाव से डरते हैं यानी कि जो सीखने से डरते हैं और अपने आप को हेजिटेट करते हैं, वो हर कंडीशन में पीछे रह जाते हैं। अब सवाल ये आता है, एक बिजनेस कोच क्या आपकी इसमें हेल्प कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। आप सोच रहे होंगे सीखना तक तो ठीक है, लेकिन ये कोच ये कैसे मदद कर सकता है? आपको वो डायरेक्शन दिखाता है और उन सब चीज़ों को हेल्प करता है जो आपकी बिजनेस में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट स्किल होती है या फिर उसके ग्रोथ की डायरेक्शन होती है। वो आपको क्या करता है, जवाबदेही भी करता है। यानी कि ये कहना आसान नहीं है कि मैं सीखूंगा, लेकिन कोच आपको प्रेशराइज भी करता है कि आपको ये सीखना पड़ेगा और उसमें हेल्प भी करता है। और ये आपकी जो आप बाहरी नज़रिया से देखते हैं, लेकिन अपने बिजनेस के इतने करीब होने के बाद भी आपको कमियां नहीं नज़र आती हैं, लेकिन वहीं पे एक कोच आपको उस नज़रिया से भी दिखाता है कि जहाँ पे आप इम्प्रूव कर सकते हैं और जहाँ पे आपको इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। यानी कि वो आपको सही इन्फॉर्मेशन से भी जोड़ता है और साथ में ही कोच सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है, वो एक नए नेटवर्क यानी कि जो ग्रोथ कर रहे हैं उन नेटवर्क के साथ कनेक्ट रखता है और आपको भी कनेक्ट करता है जिससे कि आपका बिजनेस ग्रो कर जाता है। और कोच सिर्फ आपको ये नहीं बताता है कि क्या सीखना है, बल्कि आपको ये भी बताता है कि सीख तो लिया है, आप बिजनेस में और अपनी पर्सनल लाइफ में इम्प्लीमेंट कैसे करना है और साथ ही इम्प्लीमेंट करने के बाद आपको वो बिजनेस की ट्रैकिंग भी बताता है, यानी कि हमारा बिजनेस ग्रो कर रहा है या नहीं कर रहा है। और बिजनेस ग्रो का मतलब ये हमारा कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये हमेशा ग्रो करना चाहिए। इस प्रोसेस में आपको हेल्प कराता है, आपको लर्निंग को आगे बढ़ाता है और जिससे कि आपकी कंटिन्यूसली प्रोसेस में आपकी ग्रोथ भी होती है। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो बिल्कुल बेहिचक विदाउट हेजिटेशन आप पूछ सकते हैं। आपके हर सवाल को आपको बिल्कुल प्रॉपर जवाब मिलेगा और साथ में आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी मिलेगा। स्टे कनेक्टेड। थैंक यू सो very much. Keep enjoying, keep earning and keep learning.